अस्सलामुअलैकुम वीवर, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो पसंद आए लाइक कमेंट शेयर ज़रूर किया करें ताकि ये मालूमात दूसरे लोगों तक भी पहुँच सकें। आज हम आपको मिग वेल्डिंग कैसे की जाती है उसका मुकम्मल तरीक़ाकार बताने जा रहे हैं। मशीन को कैसे स्टार्ट करना है और मिग वेल्डिंग कैसे करते हैं, वो मिग वेल्डिंग होती हुई आपको दिखाएंगे।